के ब्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है अनबॉक्सिंग के साथ। इतना बड़ा पार्सल आया है जिसमें कुछ स्पेशल है कुनाली के लिए, तो चलो अनबॉक्स करते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। अभी कुनाली सो रहा है भाई, रुको जरा सबर करो। गाइस देखो कुछ ग्रीन कलर का है, ग्रीन कलर का। चलो निकालते हैं इसको। चलो भाई काफी भारी है गाइस, काफी भारी है ये। क्या समझ में आ रहा है कौन सी गाड़ी हो सकती है ये अनरैप करने वाली? मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा। सौरदा यार ये तो बहुत ही फास्ट है। बहुत फास्ट है। बहुत F1 से फास्ट होगी क्या लगता है? F1 से। आ जाओ स्पीड में आना।